तो आज हमारे गैराज में है हीरो की स्प्लेंडर प्रो। और इसमें देखिए, जब भी हम 2 लोग 3 लोग बैठते हैं हमारी गाड़ी में एक प्रॉब्लम आती है। जैसे पीछे से शॉकर आवाज़ कर रहा हो या फिर कुछ भी आवाज़ कर रहा है, पीछे से आवाज़ एक चर चर की आवाज़ आती है। वो साउंड को मैं सुना दूँ, साउंड कहाँ से आता है आप लोग वीडियो में देखिए। जैसे हमारे शॉकअप से आवाज़ नहीं आती है, ये हमारे देखिए यहाँ पे, ये देखिए जो स्क्रैचेस है, ये देखिए ये हमारी पट्टी कभी कभार के गाड़ी गिरने की वजह से ये हमारे यहाँ पर टिक जाता है। और टिकने की वजह जैसे 2-3 लोग बैठते हैं तो यहाँ पे ये हमारे यहाँ पे झूला को काटता रहता है। इस वजह से हमारे यहाँ पे कट जाता है और आवाज़ आती रहती है। और इस तरह से हमारे जो ग्राहक हैं वो परेशान होते रहते हैं। इसको सही कैसे करना है हम बताने वाले हैं। यहाँ पर हम अपना टाई लीवर लगाएँगे और इसको बाहर की तरफ खींचेंगे। ये देखिए किस तरह से हमारा जो ये फुटरेस्ट है साड़ी गार्ड, ये इतना दूर हो गया है। देखिए यहाँ से कितना दूर हो चुका है, 2 अंगुल का गैप है। अब ये यहाँ पे नहीं टिकेगा, कोई भी आवाज़ नहीं आएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इस तरह से प्रॉब्लम कभी भी हो, पीछे से साउंड करे, आवाज़ करे, तो आप इसको ज़रूर से चेक करें। देखिए हमारा कितना यहाँ पे कट चुका है, देखिए, और इतना दूर हो गया। ये कभी भी अब आवाज़ नहीं करेगा, इस चीज़ को मेक श्योर करें। यहाँ पे हम एक टाई लीवर लगा के और टाई लीवर की सहायता से या फिर कोई भी रॉड वगैरह ले सकते हैं, यहाँ से रॉड लगा के इसको यहाँ से थोड़ा सा फैला देंगे तो ये दूर हो जाएगा। और यहाँ पे जब भी 2 या 3 लोग हम बैठेंगे, कुछ भी सामान रखेंगे यहाँ पे वजन बाइक में, तो इससे हमारा जो पीछे का जो आवाज़ आता है वो यहाँ पे आवाज़ नहीं आएगा और हमारा जो ये झूला बुश रहता है ये झूला नहीं कटेगा। और इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। कभी भी हो दोस्तों, आप शॉकर चेंज करवाने से पहले आप इस चीज़ को ज़रूर से चेक कर लें कि हमारे गाड़ी में जो प्रॉब्लम है कहीं और से प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। कभी कभार क्या है, मैकेनिक जो चूना लगा देते हैं, इस तरह से आप इसको यहाँ पे दूर कर दें। इस तरह टाई लीवर लगा के दूर कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों हमारे वीडियो से अगर आपको नॉलेज मिल रही है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। इस तरह से हमारे चैनल पे नॉलेजफुल वीडियो आती रहती हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।